हेलो फ्रेंड्स, आज है संडे तो आप सभी को हैप्पी संडे। आज हमारा संडे स्पेशल ब्रंच है पाव भाजी। आपके घरों में क्या बन रहा है? वैसे आपको एक स्पेशल टिप बताऊं। आप अगर तवे पे पाव गरम करते हो ना बटर लगा के, तो इससे पहले आप कुकर में बिना सीटी के थोड़ी देर स्टीम कर लीजिए। पाव इतने सुपर सॉफ्ट बन जाएंगे कि मानो अभी बेकरी से आए हो। एकदम स्पेशल टिप है ये और थोड़ा ही टाइम लगता है। तो इसके बाद स्टीम करने के बाद आप बटर लगा के सेकना। यहाँ भाजी तैयार है मेरी। तो अब लगा लेते हैं प्लेट। प्याज और कोरिएंडर मैंने काट के रखा है, इसके बिना तो मज़ा ही नहीं आता पाव भाजी का। और ये लगाई प्लेट। आ जाइए आप भी हमारे साथ लंच एंजॉय कीजिए। आप क्या बना रहे हो आज संडे स्पेशल?